हेलो जी, इट्स माय फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो। क्योंकि सून मैं एक बहुत प्यारी सी जगह ट्रिप पर जा रही हूँ जिसके लिए मैंने बहुत सारी शॉपिंग की है। तो धीरे धीरे करके हमारे सारे पार्सल्स आ रहे हैं। सो लेट्स अनबॉक्स इट। और इसमें सबसे पहले जो मैं अनबॉक्स करने वाली हूँ वो है एक माइक, क्योंकि मुझे एक माइक की बहुत ज़रूरत थी। फ़ोन डिस्टेंस पे होने की वजह से वो वॉइस ढंग से रिकॉर्ड नहीं होती थी, तो हमने उसके लिए माइक मंगाया है। सो ये माइक है ग्रीनैरो ब्रांड का। ये एक वायरलेस माइक्रोफोन है। सो लेट्स टेस्ट इट, देखते हैं कैसे वॉइस आती है इससे। हाँ जी, तो मैं आ गई हूँ माइक कनेक्ट करके, और इसके साथ 2 अटैचमेंट्स आए थे। एक ये फ़र वाला जो मुझे कुछ खास अच्छा नहीं लगा, सो आई ट्राइड दिस एंड होपफुली अब मेरी आवाज़ आपको अच्छे से आ रही होगी। इसके पहले तक मैं वॉइस ओवर करती थी क्योंकि वॉइस अच्छी नहीं आती थी, कैमरा दूर रहता था। सो जो मैंने नेक्स्ट चीज़ मंगाई है वो है हमारा डव का हेयर मास्क, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमिडिटी की वजह से मेरे हेयर काफ़ी ख़राब हो चुके हैं। सो ये है एक 10 in 1 डीप प्रिपेयरिंग ट्रीटमेंट मास्क, ऐसा कुछ दिखता है। इसी के साथ हमारे पास में और भी काफ़ी सारे 3 पार्सल्स है और चीज़ें ऑर्डर की जिन्हें आने में टाइम लगेगा, तो ये आपको दिखेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। सो मैं आपसे मिलती हूँ कल।